अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल ने? तबीयत से तो ठीक ने? और जी की हाल ने पाजी? अस्सलाम वालेकुम। और राज साहब और गुजर साहब, अस्सलाम वालेकुम। आज साडा भाई राज समर अब्बास चाकर का खरल शेर के जेरी तू जनाब। आज जनाब थानू विखाने आए कि बंदे मोटरसाइकिल किवें वाश करते हैं। चेक करो जनाब, हूँ सरफ ला रहे ने तो सरफ लावन का तरीका चेक करो। अस्सलाम वालेकुम। और भाई नदीम की हाल ने? तबीयत से ठीक है? दवाई खाधी है? ये बुखार थी? दवाई खाधी? लो जी भाई नदीम सारी रात बुखार रहा तो दें दवाई लैके आया तो डॉक्टर को टीका भी लवाया है। चेक करो तुसी मोटरसाइकिल किस तरह वाश करते हैं। है जनाब उन्हें सरफ मारी है, सरफ भी मशीन ना मारी इन्हें। गड्डी किन्ने टाइम में चमका देंदे जे? गड्डी किन्ने टाइम में चमक जाती है? तकरीबन 10 मिनट। जिमें नंबर प्लेट उत्ते ना की लिखा होया है? नंबर प्लेट उत्ते ना की लिखा होया है? ढोलू साहब के ढिल्लू साहब? ढिल्लू साहब। है जनाब थानू मुकम्मल चेक कराने किन्ने टाइम में पता लगता है भी ये मोटरसाइकिल बंदा वाश करता है। ये जनाब 10 मिनट आखे तो चेक करना किन्ने टाइम में वाश करता है। लो जी ए भाई हूँ टायर साफ करने लगे ने, वो भी बुरश नाल। वाह वाह क्या बात है। लो जी ये गड्डी गई तो चेक करो 4 मिनट, समझो कि 5 मिनट इस गड्डी वाश कर